ये अनुष्का अनुष्का के लिए दे रहे हैं, देखिए। हाँ, बस अनुष्का बहुत खुश है एकदम। खा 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 अनुष्का। अनुष्का खाने के लिए शर्मा रही है, देखिए। आज देखिए क्या बना है दोस्त। आज गोलगप्पा बना है, देखिए। आज हम बनाए हैं। और चलिए इसी के साथ आज शुरू करते हैं वीडियो में। चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। देखिए, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना है। और इसके साथ आलू चोखा है, देखिए। और ये मेरा बेटा है, देख सकते हैं, देख रहा है। अभी खाने लायक नहीं हुआ है। और चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
चारे मारे हमने जाल के पास चुपा चुपा हो जाए काय को नहीं तू चुप चुप Bien, bien.
बहुत ही टेस्ट लगा, बहुत ही स्वादिष्ट था आज का।